वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आदिल और आज हम आए हुए हैं फुजैरा बीच पे। मेरे साथ aliyan भी है। aliyan भैया, आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे आके? अच्छा लग रहा है, बट मुझे बोट चलानी है aliyan भैया को, क्योंकि अभी हम आपको दिखाते हैं वहाँ पे कितनी सारी बोट्स जा रही हैं।